जब दोपहर की चिलचिलाती धूप और भीड़ के तानों को सहते हुए यीशु क्रूस को कंधे पर उठाए आगे बढ़ रहे थे, तो रोमन सैनिकों ने देखा कि उनके चलने की गति धीमी होती जा रही है। तब रोमन सैनिकों ने साइरेन के साइमन नामक एक आदमी, जो खेतों के काम से लौट रहा था, उसे यीशु के साथ क्रूस को गोलगोथा तक ले जाने के लिए मजबूर किया। तो साइमन ने गोलगोथा तक क्रूस को ले जाने के लिए यीशु का सहायता किया। ईसाई परंपरा के अनुसार कहा जाता है कि यीशु के साथ उस दिन की यात्रा ने साइमन को भीतर से परिवर्तन किया। उसके द्वारा देखे गए यीशु के प्रेम और करुणा से प्रेरित होकर साइमन ने पूरे दिल से यीशु को अपना लिया और अपने शेष दिनों तक यीशु की शिक्षाओं और संदेश को फैलाया।